खर्राटे आसपास सोने वालों की नींद तो खराब करते ही हैं, साथ ही यह खुद उस शख्स की सेहत के लिए भी समस्या है। ऑब्स्ट्रक्टिव स्लीप एपनिया नींद से संबंधित एक आम विकार है जो बड़ी संख्या में लोगों को प्रभावित करता है। इससे निजात पाने के लिए व्यायाम और प्राणायाम तक कई प्रयास किए जा चुके हैं, मगर हाल ही में वैज्ञानिकों ने एक चुंबकीय कॉलर बनाया है जो सोते समय श्वसन तंत्र को व्यवधान मुक्त रखेगा। मैग्नेट नाम का यह कॉलर खर्राटों की समस्या का स्थायी इलाज हो सकता है। इसे गले के चारों ओर पहना जाता है। इसके अलावा एक चुंबकीय उपकरण को श्वसन नलिका की घोड़े के आकार वाली हड्डी हायोइड में प्रतिरूपित किया जाता है। इसके साथ जब सोते समय चुंबकीय कॉलर पहनकर सोते हैं तो दोनों चुंबकों के प्रभाव से सांस लेने का मार्ग बाधित नहीं होता और सांसों की प्रक्रिया सामान्य रहती है। ऑब्स्ट्रक्टिव स्लीप एपनिया के कारण सोते समय श्वसन नलिका के ऊतक शिथिल होकर सिकुड़ जाते हैं, जिससे सांस लेने में व्यवधान होता है और खर्राटे आते हैं। सांस लेने की प्रक्रिया में छोटी छोटी रुकावटों को एपनिया कहा जाता है, जो सोते समय कई बार होती है। कुछ बेहद गंभीर परिस्थिति में ओएसए के कारण लोगों में उच्च रक्तचाप, आघात या दिल के दौरे का खतरा बढ़ जाता है। दरअसल रक्त में ऑक्सीजन की आपूर्ति अचानक से कम होने के कारण हृदय के पूरे तंत्र पर अचानक दबाव बढ़ जाता है।